बसमीम् अल्लाक मैं हूँ लाइबा और आप देख रहे हैं लिबू किचन यूट्यूब आज मैं आप लोगों के साथ एक ज़बरदस्ती रसमलाई की रेसपी शेयर करने जा रही हूँ और उसके लिए हमने लिया है यहाँ पर वन लीटर मिल्क और साथ में लिया है टू टेबल स्पून कॉर्न स्टार्च और यहाँ पर लिया है हमने टू टेबल स्पून देसी घी या फिर नॉर्मल घी भी ले सकते हैं और यहाँ पर हमने लिया है एक अदर्द एग और साथ में हमने लिया है यहाँ पर एक कप शुगर है हमारे पास और आप शुगर अपने टेस्ट के हिसाब से यूज़ कर सकती हैं और हमने यहाँ पर साथ ही लिया है एक अदद शान स्पेशल रसमलाई की डब्बी लेकर आई हूँ पैकेट है हमारे पास तो हम इसी से मिलकर बनाते हैं रसमलाई तो चले स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर मैंने एक अदद कढ़ाई ले लिया है ऑलरेडी और, और इसके अंदर हम ऐड कर देते हैं मिल्क को और इसके नीचे हम गैस का फ्लेम ऑन करके कर देते हैं और व्यवर्स इसमें दूध में जो है उबाल आने स्टार्ट हो गई है तो अब हम गैस का फ्लेम करते हैं मीडियम मैंने यहाँ पे गैस को कम कर दिया है तो अब हम इस स्टेज पे इसमें ऐड करते हैं शुगर आप शुगर अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा कम और ज्यादा भी कर सकते हैं इसको करते हैं मिक्स तो वीवर्स मैंने मिल्क के अंदर जो है तकरीबन एक कप के करीब जो है शुगर मैंने ऐड कर दिया है तो अब हम इसको उबलने के लिए छोड़ देते हैं मीडियम फ्लेम पे तो अब हम बनाते हैं अपनी रसमलाई की डो तो चलिए स्टार्ट करते हैं रसमलाई की डो कैसे बनाते हैं झटपट से तो दे ये देखिएगा हमारे पास एक ही साशे पैक है इसका तो अब हम इसको ओपिन करते हैं तो इसके अंदर सबसे पहले हम एक टेबल स्पून घी ऐड कर देंगे इसमें साथ में ऐड कर देंगे वन टेबल स्पून एग जिसको हमने फेंट के रख दिया था तो इसको हम फेटते हैं जैसे जैसे हमें जरूरत होगी तो हम इसमें ऐड करते जाएंगे तो वह तो वह अंडे जिसको हमने फेंट के रखा हुआ है ऑलरेडी और इसमें ऐड कर देंगे वन टेबल स्पून मिल्क इसकीडो तो सी सख्त हो गई है तो हम इसमें टेबल स्पून और मिल्क ऐड कर देंगे तो ये देखिए अगर इसका बहुत अच्छे से रेडी हो गई है तो अब हम इसको जो है इसके छोटे तो छोटे से बॉल्स बनाएंगे जिस शेप में आपको बनाना है तो आप उसी शेप में बना सकते हैं तकरीबन हम इसके जो है ना बारह से पंद्रह बॉल्स बनाएंगे क्योंकि ये मिल्क में जाने के बाद तो ये बहुत बड़े हो जाते हैं तो इस तरीके से हमने इसके बनाए हैं गोल तो अब हम इसको हल्के से प्रेस करेंगे ये बन जाएंगे हमारे और गोल शेप में इसमें क्रैक्स नहीं पड़ने चाहिए वरना तो आपकी जो रसमलाई है ये बहुत ज़्यादा टूट जाएंगे इस बात का बहुत ख्याल रखना है, तो तो है तो अब हम इसी स्टेज पे जो है, हम इसमें मलाई ऐड करेंगे तो ये खुद ही जो है ना एकदम से ऊपर आना स्टार्ट हो जाएंगे बिल्कुल धीरे धीरे अपने हाथों की मदद से इसको तो वो हिलाएंगे तो ये बहुत अच्छे से ऊपर आना स्टार्ट हो जाएंगे तो ये देखिएगा सागे जो रसमलाई है हमारी ऊपर आ चुकी है तो बस अब हम तो दे के बाद इसको पलटना स्टार्ट कर देंगे तो ये देखिएगा हम इसको पलट गए हैं ताकि आगे पीछे से ये अच्छे से पक जाए मैंने इसको मीडियम फ्लेम पे रख दिया है तो हम इसको तकरीबन दस मिनट तक हम इसको कुक करेंगे यहाँ पे ये यह देखिएगा रसमलाई हमारी जो है वो बहुत अच्छे से फूलना स्टार्ट हो गई है मैंने गैस का फ्लेम कम कर दिया है तकरीबन मीडियम फ्लेम पे ही रख मैं इसको पकाने के लिए हर थोड़ी देर में हमें इसकी साइड्स को चेंज करने हैं तो वीबर ये देखिएगा मैंने टू टेबल स्पून मिल्क में जो है ना वन टेबल स्पून भर के जो है कॉर्नफ्लावर लिया है तो हम इसको अच्छे से इसमें मिक्स करके इसमें ऐड कर देते हैं ऐसे इसमें ऐड करेंगे थोड़ा थोड़ा डाल के हमारी मलाई रेडी हो गई है तो इसको हम सर्विंग प्लेटर में निकाल लेते हैं तो ये देखिएगा मैंने इसको निकालना स्टार्ट कर दिया है तो ये देखिएगा व्यवर्स हमारी जो रसमलाई है ये बिल्कुल रेडी हो गई है तो अब हम इसको फ्रिज में रख देंगे ओवरनाइट के लिए ताकि ये अच्छे से ठंडे हो जाए पर उसके बाद ही हाँ आप इसको सर्व कर सकते हैं तो आप लोग को मेरी वीडियो कैसी लगी है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर अपनी राय से आगा कीजिएगा तो मेरे चैनल को अभी तक लाइक और शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा और हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आ जाएंगे तो इनशाला अब हम फिर मिलेंगे अपने नेक्स्ट के साथ और तो तब तक के लिए लाइबा को दीजिए इजाजत फिर मिलेंगे अल्लाह हाफिज